चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी यानी कि मेरठ यूनिवर्सिटी वेस्टर्न उत्तर प्रदेश और मेरठ गाजियाबाद एरिया की एक ऐसी यूनिवर्सिटी है जो कि काफी सालों से यहाँ के स्टूडेंट्स के बीच में फेमस रही है तरह तरह के कोर्सेज के लिए। और आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि स्टूडेंट्स का क्या कहना है इस यूनिवर्सिटी के बारे में अपने दिए गए रिव्यूज में शिक्षा.com पर। साथ ही हम चेक करेंगे यहाँ का प्लेसमेंट कैसा होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, फीस कौन सी है, टॉप कोर्सेज कौन कौन से हैं, और एक्स्ट्रा हम आपको यहाँ पर बताएंगे कि क्या आपको चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी से MBA करना चाहिए या नहीं। इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। यूनिवर्सिटी में 35 प्लस डिपार्टमेंट्स हैं और मोर देन 250 प्लस कॉलेजेस एंड इंस्टीट्यूशंस अफिलिएटेड हैं। अगर स्पेसिफिकली CCSU के कैंपस साइज की आप बात करते हैं तो ये अराउंड 222 एकर्स में फैला हुआ कैंपस है, विच हैज अ ह्यूज लाइब्रेरी, क्लासरूम्स यहाँ के वेल मेंटेन्ड हैं और एयर कंडीशन भी है। As per student reviews on Shiksha.com, CCSU has excellent facilities for both indoor and outdoor sports, and intercollegiate competitions and contests are a common sight here. Hostel facility यहाँ पर available है। इसके अलावा आपको यहाँ पर cafeteria, gym, medical facilities भी मिल जाएंगी। Wi-Fi campus में available है, लेकिन कुछ students ने कहा है कि hostel में Wi-Fi की facility अभी भी provide नहीं कराई जाती। Moreover, students ने food quality पर सवाल उठाए हैं और उसे average बताया है। Shiksha.com पर दिए गए अपने reviews में वैसे students ने CCSU के infrastructure को कोई बहुत बुरी rating नहीं दी है। Still, it got a rating of 4 stars. The 2023 placement report has not been made public by Chaudhary Charan Singh University yet. According to many reports and by student reviews given on Shiksha.com, 57 students have been placed so far and the highest salary package offered was of around rupees 37 lakh per annum. Recruiters like Terry, Canara Bank and CRTD Technologies come for placement here. UG 3-year courses जैसे कि BSc, BC और BBA के लिए median salary package यहाँ पर around 3.3 lakh per annum का रहा। UG 4-year courses जैसे कि BTech, BA, BEd, BDS का यहाँ पर median salary figure रहा 3.27 lakh per annum। 5-year courses के लिए median figure रहा 3.7 lakh per annum का और 2-year PG courses जैसे कि LLM, MSc और MA में median package रहा around rupees 4.10 lakh per annum। वहीं 3-year PG courses like MD, MDS and MS के salary package को देखें तो it was highest among all with a figure of rupees 4.59 lakh per annum. If you see at the trend given in the graph here, PG courses ki performance in median salary aspect UG courses se better rahi hai. Both 2 and 3 year courses are witnessing an increase each year in the median salary packages. 2020 mein 2 year PG courses ki median salary rupees 3.55 lakh per annum thi jo ki 2022 tak 4.10 lakh per annum ho chuki hai. वहीं 2020 में 3-year courses की salary rupees 4.5 lakh per annum थी, जो कि 2022 में rupees 4.59 lakh per annum हो गई है। Shiksha.com पर दिए गए reviews से ये भी पता चलता है कि CSU provides various internship and placement opportunities to its students. हालांकि MSc students का कुछ और ही कहना है and they told Shiksha.com that there is no placement for MS students in CSU. Students ने placement के parameter में CCSU को दिए हैं 3.7 stars. चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी में कई सारे UG PG doctorate courses हैं। These courses are offered under multiple streams such as arts, engineering, management, science, medical and more. BTech में यहाँ पर around 14 specializations available हैं, जिसकी fees 2.4 lakh rupees से लेकर 2.9 lakh rupees तक है। MBA is one of the most popular courses of this university. इस course में आपको 18 different specializations मिल जाएगी, जिनकी fees 1.05 lakh rupees से शुरू होती है और 6 lakh रुपए तक जाती है। BCA, BBA और BSc की फीस अगर आप जानना चाहते हैं तो आप शिक्षा.com पर लॉगिन करके जान सकते हैं। अब थोड़ा विस्तार से बात करते हैं यहाँ पर MBA कोर्स की। तो MBA में यहाँ पर टोटल 120 सीट्स हैं। एलिजिबिलिटी की बात करें तो एटलीस्ट 45% मार्क्स आपके ग्रेजुएशन में आने चाहिए टू गेट एन एडमिशन इन MBA कोर्स हियर, एंड 41% फॉर होटल एडमिनिस्ट्रेशन स्पेशलाइजेशन के लिए जरूरी है ग्रेजुएशन में। Admissions are done through CUET entrance course. CCU में MBA placement के average package की बात करें तो it was around rupees 4.73 lakh per annum in 2022. 2022 में admissions MAT cutoff score के basis पर हुए थे and for MBA in international business stream it was 75 percentile, while ZAT में 50 percentile पर इस university में admission MBA में हो गया था। Student reviews पर ध्यान दें तो वो कहते हैं कि PGDM course में यहाँ usually placement rate काफी high रहता है, around 80% students को इंटर्नशिप्स भी मिल जाती हैं। फैकल्टी को लेकर स्टूडेंट्स के मन में कोई शिकायत नहीं है। स्टूडेंट्स ने टीचर्स को हेल्पफुल और सपोर्टिव बताया है। एग्जाम्स को स्टूडेंट्स ने थोड़ा टफ बताया है और कहा है कि एडमिनिस्ट्रेशन CCSU का स्ट्रिक्ट है, सो नो चीटिंग इन एग्जाम्स और गेट रेडी टू फेस द रिपरकशंस।
कैंपस लाइफ और वैल्यू फॉर मनी दोनों ही मामले में स्टूडेंट्स ने इस यूनिवर्सिटी को दिए हैं 3.9 स्टार्स। ओवरऑल रेटिंग देखें CSU को तो स्टूडेंट्स ने इस यूनिवर्सिटी को दिया है 3.9 स्टार्स। सो नाउ व्हाट डू यू थिंक अबाउट दिस रेटिंग एंड रिव्यूज गिवन बाय स्टूडेंट्स ऑन शिक्षा.com। अगर आपको इस बारे में और कुछ कहना है तो आप नीचे दिए गए कॉमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। एंड प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड शेयर दिस वीडियो एंड डू सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चैनल।